गाइस अस्सलाम वालेकुम। फाइनली वी आर बैक टू अनदर व्लॉग। और आज जैसे मैंने आपको कल कहा था 12 चलेगा, आज फिर 12 चल रहा है। दिखाता हूँ आपको, चेक करें। कोई भी नहीं है यहाँ पे, सिर्फ हम अकेले नहाएंगे। पानी साफ हो रहा है, चेक करें। अभी कोई भी नहीं है यहाँ पे। अभी जाते हैं, कपड़े चेंज करते हैं, फिर वापस आते हैं नहाने के लिए। अभी जा रहे हैं कपड़े चेंज करने। अभी खाना भी नहीं खाया, फिर कपड़े चेंज करके खाना खाते हैं। उसके बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ क्या सीन है। नहा लिया और कपड़े भी चेंज कर लिए हैं और अब खाना खाते हैं। उसके बाद फिर आपको देखते हैं क्या करना है, फिर आपको बताते हैं। ये देखें, ये दाल चावल अभी खाने हैं। इसे ख़त्म करके उसके बाद चेक करना है क्या करना है, फिर आपको कोई अच्छा सा सीन दिखाते हैं। अभी ये दाल चावल मुकाते हैं, उसके बाद चलते हैं कहीं बाहर। यार बाइक बहुत गंदा हुआ था। मैंने कहा इसे धो लेते हैं, काफ़ी अर्सा हो गया इसे धोया भी नहीं है। मैंने कहा इसे धो लेते हैं, टाइम थोड़ा सा मिल गया। तो ये देखें कितना गंदा हुआ है, मैला हुआ है। चेक करें, देखें कितना गंदा हो गया। अब इसे धोते हैं, उसके बाद चेक करें कितना मैला है। अभी इसे धोते हैं। ये देखें, ये शापर लगा हुआ था, मैंने ये उतार लिया। शापर फट गया था, ये सारा शापर फट गया था। इसे धोते हैं, उसके बाद इसे चलाते हैं, देखते हैं क्या सीन है। पहले इसका सामान वगैरह उतार लें, ये प्लग वगैरह उतार लेते हैं। ये वाला जो प्लग है ना, इसे उतार लेते हैं। ये देखें कितनी मट्टी है इसमें। ये उतर रहा है, ये उतार दिया, ये उतार दिया। अब हम इसे किसी जगह पे रखते हैं, इसे यहाँ पे लटका देते हैं। यहाँ पे जब बाइक धो लेंगे तब इसे लगाएंगे। और इसके बाद अब मोटर चलाते हैं जाके। ये देखें तार रंगी हुई है, यहाँ से चल पड़ी मोटर। अभी गर्म पानी निकल रहा है, ज़्यादा गर्म है पानी। अब इसके ऊपर मारता हूँ मैं पानी। पहले इसमें पानी भर लेते हैं, इस बाल्टी में पहले पानी भर लेते हैं हम। पानी इसमें भर लिया है, उसके बाद अब इसे मारते हैं पानी यहाँ पे। किसी बहाने प्लाट को भी पानी लग जाएगा। अभी ये मोबाइल मैं साइड पे रखता हूँ, आपको दिखाता हूँ बाइक कैसे मैं धो रहा हूँ। अभी इसे मैं रखता हूँ।
उसके बाद अभी जाते हैं नमाज़ पढ़ते हैं, फिर इसे आके फिर कपड़ा मारते हैं। ये देखें, चेक करें। अभी जाते हैं नमाज़ पढ़ने के लिए, फिर आके फिर इसे कपड़ा मारते हैं। नमाज़ वगैरह पढ़ लिया, मोटरसाइकिल भी धो लिया, और इसके बाद ये बकरियों वाले यहाँ ठहरे थे रास्ते में, परमिट पे जा रहा था। मैंने कहा ये दिखा दूँ आपको, ये आप जो कहते हैं हम इन्हें मिस कर रहे हैं। ये देखें, ये है, ये ठहरा है सामने। ये देखें, बाइक की लुक चेक करें कैसे नज़र आ रहा है मेरा बाइक, चेक करें। मैंने इसे धोया, अभी रोड पे आया हुआ हूँ मैं, चेक करें। बेगैरती ना कर फिल्ला माँ। उम्मीद करता हूँ कुछ भी नहीं, चेक करें इसे।